स्वागत है फ्रेंड्स से आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्री बाय मनोज में। तो आज हम बात करने वाले हैं जीवाणु जनित रोग। उससे काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, तो वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो पास में जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर लें ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो तुरंत देख सकें। तो फ्रेंड्स, उससे पहले कुछ आपको बताना चाहता हूं कि हमने इससे पहले 6 वीडियो कर ली है। तो जिन्होंने हमारी वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी लिंक, और फर्स्ट कमेंट के साथ में इसकी लिंक मिल जाएगी। और उससे पहले किसी को भी किसी रिलेटेड क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट कर देना। आज की हमारी वीडियो नेक्स्ट में आने वाली है, वो आपके द्वारा क्वेश्चन किए गए उन्हीं क्वेश्चनों को सॉल्व करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आगे ज़्यादा टॉपिक ना करते हुए सीधा जीवाणु जनित रोग पे आते हैं। तो जीवाणु जनित रोग है वो एंथ आता है, वो एलथ गफी फर्स्ट है, यानी कि एलथ गफी है वो जीवाणु जनित रोग है। इसमें एंथ्रेक्स आता है, लंगड़ी, थनैला, गलघोटू और फिड़कियाँ। तो यहाँ पे जो रोग है वो जीवाणु जनित है। जैसे आपको भी मैंने बता दिया, अंतरिक्ष है, लंगड़ी है, थनैला, गलघोटू, फिड़कियाँ। दोबारा से पढ़ लीजिए, इन्हीं को मैंने दोबारा से बोला है क्योंकि एक बार पढ़ने से याद नहीं होता, तो दोबारा से एक बार रिवीजन हो जाए। यानी कि अगर एक बार में समझ में नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देख लेना। और रही पीडीएफ की बात, तो पीडीएफ में मैं ग्रुप में साथ ही साथ सेंड करता जाऊंगा। पशुओं के टॉपिक आता है कि पशुओं के सभी रोगों का तापमान होता है वो 106 डिग्री फ़ारेनहाइट बढ़ जाता है। यानी कि जीवाणु जनित रोग होता है, उसकी वजह से पशुओं के अंदर तापमान की संख्या है, यानी कि वो 106 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा चली जाती है। और जो इसका अपवाद होता है, यानी कि अपवाद इम्पोर्टेंट में आता है, कोई भी चीज़ ले लो, मान लो कि अपवाद होता है वो क्वेश्चन ज़्यादा आने की संभावना रहती है। तो अपवाद कहता है कि दूध जवर यानी कि मिल्क फीवर, आयन शी आयन शीत में शरीर का तापमान कम हो जाता है, यानी कि शरीर का तापमान कम हो जाता है। तो यानी कि क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि जीवाणु जनित रोग तो होता है, लेकिन उसमें जो शरीर का तापमान है वो कम के कौन से यानी कि जीवाणु जनित के अंदर हो जाता है, तो दूध जवर के अंदर तापमान है वो कम हो जाता है। सभी रोगों में पशु अपना मुंह दाईं ओर करके बैठ जाता है। तो जो पशु बीमार होता है यानी कि जीवाणु की वजह से, तो अपना मुंह दाईं ओर करके बैठ जाता है, इसकी मुख्य पहचान यही है। उसके बाद आता है हमारा कि अपवाद। तो इससे अपवाद क्या हो गया हमारा कि लेकिन दूध जवर में पशु बाईं ओर मुंह करके बैठता है। 70% दुधारू वाली पशुओं में ये पाया जाता है। यानी कि दूध जवर है, यही मेन टॉपिक है हमारा कि पशु से रिलेटेड आने की संभावना है। तो ये पशु है, इसमें अपवाद में आता है। तो बाकी तो जितने भी रोग होते हैं यानी कि जीवाणु से, उनमें से तो पूरा का पूरा आता है कि दाईं ओर मुँह करके बैठता है पशु, जबकि इसके अंदर बाईं ओर मुँह करके बैठता है। तो यहाँ पे फर्स्ट रोग आता है हमारा यहाँ पे एंथ्रेक्स। तो एंथ्रेक्स है, उसको अन्य नाम से जाना जाता है जैसे गिल्टी जवार, विषहारी, बावला, पलही जवार, जहरी बुखार। तो इन नामों से इनको जाना जाता है। और ऊँट की जो फैक्ट्री है, फैक्ट्री में यानी कि जो ऊँट की सॉरी ऊन की जो फैक्ट्री है, फैक्ट्री में कार्य करने वाले श्रमिकों को भी यानी कि ये मानव के अंदर भी रोग होने वाला है, जिसे वूल सोल्टर डिजीज भी नाम दिया जाता है। यानी कि जो मानव के अंदर रोग होता है उसको वोल सोल्टर डिजीज का नाम दिया जाता है। और जो इसका रोग का कारक है वो एंथ्रेक्स टाइप का होता है, और जो पैथोजन है वो बेसिलस एंथ्रेसिस होता है। इसका प्रमुख रोग है वो मुख्यतः भेड़ प्लस जुगाली करने वाले पशुओं के अंदर मुख्य रूप से होता है। तो यहाँ पे जीवाणु जो एंथ्रेक्स रोग है, जुगाली वाले पशु लगभग आते हैं उन सभी में होता है। पशु के सभी प्राकृतिक छिद्रों में कोलतार जैसा बदबूदार स्राव होता है। तो कोलतार जैसे ब्लैक रंग का बदबूदार रसायन सा स्राव होता है, उससे बदबू आने लग जाती है पशुओं के अंदर एंथ्रेक्स रोग की वजह से। रोग का प्रकोप है वो जून जुलाई के अंदर मुख्यतः देखने को मिलता है,
और ये वैक्सीन है वो एएस वैक्सीन प्रकार का होता है। इसका टिक्का लगाने का समय है वो इसी महीने में लगाया जाता है, यानी कि अगस्त का महीना चल रहा है अभी, तो अगस्त के महीने में ही लगाया जाता है। तो किसी भी पशु को अगर ये रोग होता है तो इसी महीने के अंदर लगाया जाता है। उसके बाद में है नेक्स्ट आता है हमारा लंगड़ी। तो लंगड़ी है उसको ब्लैक क्विटर के नाम से भी जाना जाता है, और इसका जो रोग कारक यानी कि पैथोजन है वो है क्लोस्ट्रियम सोबियाई जीवाणु होगा। उसका जो अन्य नाम है लंगड़िया है, चुरचुरिया है, जहरबाद है और फड़सूजन है। तो हमने एक ही चुरचुरिया नाम भी सुना है जब जेट की कोचिंग की थी उस टाइम भी। उसके बाद है मुख्य पहचान। तो मुख्य पहचान है रोग में पुट्ठे पुट्ठे पर होता है, यानी रोग है वो पुट्ठे पे होता है, और पुट्ठा दबाने पे यानी कि पीछे का भाग होता है। तो ये दबाने पे चुरचुर रंग यानी कि आवाज़ की निकालता है, तभी यहाँ पे चुरचुरिया नाम लिखा यानी कि बोला गया है। और चीरा लगाने के ये काला रंग का खून निकलता है, यानी कि इस पे जब काला चीरा लगाया जाता है तो काला रंग का पदार्थ निकलता है, यानी कि उसको खून होता है वो काला रंग का हो जाता है, और पशु लंगड़ा कर चलता है, यानी कि पैरों के अंदर ये मुख्य रूप से होता है। और रोग का समय है वो मई जून है, यानी कि वैक्सीन का समय है, और जून जुलाई के अंदर मुख्यतः ये रोग देखने को हमें मिलता है। वैक्सीन है वो ब्लैक क्वेटर पोलीवेल्ट होता है, और पशु रतंबा वह दांत पीसता है, यानी कि पशु है वो दांत पीसने लग जाता है, इसकी मुख्य पहचान ये है। उसके बाद में थनैला रोग। तो थनैला रोग है ये अन्य नाम है मेस टाइटिस रतन शोथ गारगेट, और इसका जो रोग कारक है वो स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु होगा, और गाय भैंस के अंदर ये मुख्य रूप से थनैला रोग पाया जाता है। उसके बाद में प्रमुख पशु यानी कि प्रमुख पशु है जो अधिकतर दूध देते हैं उनके अंदर ये मुख्य देखने को मिलता है। और आगे आता है हमारा कि इसका लक्षण क्या है। तो इसका लक्षण पूछा जाए तो पशु बेचैन प्लस भूखी भूख की कमी प्लस आयन लाल, और मुख्य विशेषता इसी की यही है। और पहले तो यानी कि इसके बाद आता है स्टार, कि पहले दूध पीला फिर बाद में लाल, यानी कि इस रोग की वजह से दूध में रंग में भी चेंज हो जाता है। वैक्सीन है वो पूछा जाए तो मेस्टी वैक्सीन प्रकार का होता है। उसके बाद में रोकथाम, तो दूध से निकलने पर बंद कर देता है, यानी कि जो इसमें पूछा गया है कि रोकथाम है वो दूध निकालना बंद कर दें तभी इस रोग को निवारण हो सकता है। उसके बाद में है नेक्स्ट है गलघोटू रोग। तो गलघोटू रोग है ये काफ़ी नाम सुना है इससे रिलेटेड। तो इसका जो पैथोजन है वो पास्चुरेला बुबोसिस्टिका होगा, जो गाय के अंदर होता है उसका पैथोजन का नाम ये है, और भैंस के अंदर होता है वो पास्चुरेला बुबेले सेप्टिका होगा, भैंस के अंदर होगा। और जो इसका रोग का जीवाणु है यानी कि बोलीगर ने यानी कि जो बोलीगर वैज्ञानिक था 1878 के अंदर खोज की थी, और कीट की खोज है वो 1885 में सर्वप्रथम देखा गया था, और ये कीट सर्वप्रथम यूरोप के अंदर देखा गया था। इसका जो अन्य नाम है वो हेमोमार्जिक सेप्टिसिमिया नाम यानी कि एचएस के नाम से भी, और गुरखा गोटुआ नाविक जबर गुरका, और पशु प्रमुख है वो गाय भैंस के अंदर पाया जाता है। रोग का उद्भव काल है वो 1 से 2 दिन का होता है, और वैक्सीन है वो एचएस प्रकार का होता है। तो वैक्सीन ये एचएस यहाँ पे आ गया, ये एचएस वैक्सीन प्रकार का होता है। वैक्सीन का समय है वो मई जून पाया जाता है, और जो दूध फैलने का समय है यानी कि दूध फैलने का सॉरी रोग फैलने का समय है वो जून जुलाई, यानी कि पशुओं के अंदर मुख्य रूप से रोग फैलते हैं वो जून जुलाई के माह में फैलते हैं। और उसके बाद में पशु 6 से 8 घंटे में मर जाता है। तो यानी कि इस रोग का जल्दी से जल्दी उपचार हो जाए तो अच्छा है, वरना नहीं तो इस पशु में ये रोग उपचार करना असंभव है। 6 से 8 घंटे में मौत होना निश्चित है। इसकी पहचान है पशु घूर घूर कर आवाज़ निकालना स्टार्ट कर देता है। उसके बाद आता है हमारे की फिड़कियाँ। तो फिड़कियाँ है वो अन्य नाम है
इंट्रोटॉक्सीमिया और फिड़कियाँ, दो नाम दिया गया इसका। और जो पैथोजन है वो है क्लोस्ट्रीडियम बेलिशियाई टाइप डी जीवाणु होता है। और यह रोग अधिक खाने से होता है, यानी कि पशु ज़्यादा खा लेता है तो उस वजह से होता है। इसकी जो मुख्य पहचान है, पेट दर्द, गैस, दस्त के साथ रक्त आना, यानी कि जो गोबर होता है उसके साथ में आ जाना। और उसके बाद आता है पशु के कमर में धनुषाकार हो जाती है, यानी कि जो पशु का कमर है वो धनुष के आकार का हो जाता है इसी प्रकार से। और पेट बार बार लात मारता है, यानी पेट पर लात बार, क्योंकि पेट में दर्द होगा तो लात तो वैसे ही मारेगा। और प्रमुख रोग है वो भेड़ बकरी के अंदर देखने को मिलता है, यानी कि भेड़ बकरी के अंदर तो वैसे प्रमुख रूप से उसमें वैक्सीन है वो इंट्रोटॉक्सिमिया वैक्सीन प्रकार का होता है। तो इस प्रकार से हमारा टॉपिक हो गया जीवाणु का। उसके बाद में आता है हमारा विषाणु से जनित रोग कौन कौन से होते हैं। तो इससे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, काफ़ी सारे कमेंट भी आए थे कि सर जीवाणु जनित और विषाणु जनित रोग कौन कौन से होते हैं, तो इससे रिलेटेड एक वीडियो बनाओ, तो मैंने सोचा बना देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आपसे सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो अभी तक जिन्होंने भी लाइक नहीं किया तो फ्रेंड्स से फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए, ताकि हमारा कॉन्फिडेंस बनता है कि हमारी वीडियो आप सभी मेरे फ्रेंड्स को अच्छी लगती है। अन्य नाम है वो रीडर पेस्ट, मालमारी, केटल प्लेग, पोकनी, पकन वेदेव, मनरोग आदि हो गई। और जो रोग का उद्भव है वो 3 से 8 दिन के अंदर रोग का उद्भव होता है। और जो प्रमुख पशु है, यानी कि किसके अंदर पशु प्लेग पाया जाता है, तो प्रमुख पशु है गाय और भैंस के अंदर प्रमुख रूप से ये देखने को मिलता है। और इस रोग का समय है वो शुष्क मौसम है, यानी कि शुष्क मौसम जून जुलाई का टाइम आ गया। उसके बाद में है वैक्सीन। तो वैक्सीन है यहाँ पे कि GTV-RP होगा। तो GTV का पूरा नाम है गोट टिश्यू वैक्सीन, पूरा नाम होगा। तो यहाँ पे नाम पूछा जाए तो GOAT गोट टिश्यू वैक्सीन। और इसका जो वायरस है वो सर्वप्रथम 1902 में निकोली ने तम्बाकू के अंदर खोजा गया था। तो इसका जो तम्बाकू के अंदर सर्वप्रथम खोजा गया था। उसके बाद में कि सभी वायरस में RNA होता है, लेकिन फूल गोभी मोजेक DNA और RNA पाया जाता है, यानी कि सभी वायरस के अंदर तो RNA होता है, जबकि फूल गोभी के मोजेक में पूछा जाए तो ये मोस्ट है, इसमें DNA और RNA दोनों मिक्स में पाए जाते हैं। और वैक्सीन का समय है वो, सॉरी इसमें मैंने गलत बोल दिया, यहाँ पे रोग का समय है वो है जनवरी फरवरी, यानी कि जनवरी फरवरी के माह में, यानी कि शुष्क मौसम पाया जाता है जनवरी फरवरी के अंदर। तो उसके बाद आता है हमारा कि प्रथम अवस्था। तो प्रथम अवस्था है वो शरीर में कंपन, स्टार्ट के अंदर ही इस रोग के लक्षण पता चलते हैं। वो कंपन होना जाती है, मुँह गर्म और दांतों में कट कट की आवाज़, गोबर सख्त और खून आने लग जाता है साथ में। और द्वितीय और तृतीय अवस्था है कि लाल आंखें, श्लेष्मा झिल्ली लाल हो जाती है और खूनी दस्त स्टार्ट हो जाते हैं। तो इस प्रकार के रोग के मुख्य लक्षण यही है। उसके बाद में खुरपका मुँह पका रोग। तो खुरपका मुँह पका रोग है वो इसी के द्वारा होगा, यानी कि विषाणु के द्वारा होने वाला रोग है ये। इसका जो FMD है वो एंथ्रेक्स, ज्वार, मेलिगेंट्स एंथेका, एफ्ता और पक्का खगुआ नाम से होगा। उद्भव काल है वो 3 से 10 दिन का होता है। और प्रमुख पशु है वो गाय भैंस प्रमुख पशु होते हैं। उसके बाद में वैक्सीन है वो FMD पोलिकेट वैक्सीन प्रकार का होता है और ये अप्रैल मई के अंदर आता है। इसका जो मुख्य समय है वो वर्षा ऋतु होता है। इस टाइम वर्षा ऋतु चल रही है तो इस टाइम ज़्यादातर ये रोग देखने को मिलता है। पशुओं के अंदर तीव्र गति से संक्रमण फैलता है, क्योंकि ये वायरस से होने वाला रोग है, ये तीव्र गति से हवा के माध्यम से भी फैलता है। उसके बाद में है कि लोफर प्लस फ्रोयर ने, यानी कि ये दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने 1998 के अंदर इस विषाणु को खोजा था। और मुँह के अंदर इसकी मुख्य विशेषता है मुँह के अंदर लार टपकना स्टार्ट और पैर और मुँह के अंदर छाले होना स्टार्ट हो जाता है। पशु प्लेग उन्मूलन योजना है वो 1 अक्टूबर
1954 में शुरू की गई और 2011 में बंद कर दी गई। ये मोस्ट क्वेश्चन है। उसके बाद में आता है हमारा चयापचय रोग। तो चयापचय रोग है वो दूध जवर, यानी कि इसका अन्य नाम है वो प्रसवकालीन जवर होगी, प्रसवकालीन रक्त मूर्छा होगा, प्रसवकालीन पक्षाघात होगा। और प्रमुख पशु है वो गाय भैंस, अधिक दूध देने वाली और रोग कारक यानी कि कैल्शियम की कमी और कैल्सीमिया यानी पैथोजन का नाम है। उसके बाद में है कि इस रोग में पशु के खून में कैल्शियम की कमी आ जाती है और वैक्सीन पूछा जाए तो वह कैल्सीफिरोल की गोलियां दी जाती है। और जो रोग की पहचान है वो शरीर, सींग, थन, पेट ठंडे पड़ जाते हैं, यानी कि इतने पार्ट ठंडे हो जाते हैं और अत्यधिक पसीना आता है, यानी कि ये पार्ट ठंडे और पसीना आता है। पशु में इसे लकवा भी कहा जाता है। उसके बाद में है हमारा चींचड़ी रोग। तो चींचड़ी रोग के बारे में आज डिस्कशन इसके बारे में वही करने वाले हैं कि अन्य नाम है वो रक्त मूत्र रोग के नाम से पायरिप्लाज्मोसिस, टेक्सास फीवर, रेड वाटर रोग आदि के नाम से जाना जाता है। और पशु है वो सभी प्रकार के पशुओं में चींचड़ी ज्वर आ सकता है। और जो इसका पैथोजन है यानी कि रोग कारक है वह है प्रोटोजोआ, यानी कि उसका पैथोजन का नाम है वो है वेबिसिनिया बाइजेनिया नाम जाना जाता है। और वैक्सीन है वो सल्फर दवा के द्वारा ही इसको सुधारा जा सकता है। तो यहाँ पे वैक्सीन काफ़ी नाम आ रहा है, तो वैक्सीन का आपसे क्वेश्चन भी मन में आ रहा है कि वैक्सीन क्या है। तो वैक्सीन यहाँ पे यानी कि कौन सी दवा से इसको उपचारित कर सकते हैं। उसके अंदर फिर बाद में आता है कि पशु के मूत्र में एल्बुमिन आने लग जाता है और मुख्य लक्षण है वो मूत्र का रंग लाल हो जाता है और नाड़ी व श्वसन गति तेज हो जाती है। तो अभी इसी ज्वर से पता चल जाता है। और रोकथाम है वो पशु के अंदर शरीर का पेस्टोबेन लगाते हैं, यानी कि शरीर के अंदर पेस्टोबेन लगाया जाता है, ये डॉक्टरों के द्वारा लगाया जाता है। उसके बाद में ऊँट का सर्रा रोग। तो ऊँट का सर्रा रोग है, इसका अन्य नाम है वो तीव्रसा और सर्त्या नाम होगा, यानी कि ये सीधा सा ऊँट से ही आ गया तो ऊँट का हो गया। तो इससे यानी कि आगे जो हमारे टॉपिक है वो अलग अलग से यहाँ पे पूछे गए हैं कि ऊँट के अंदर ये रोग होगा। तो आगे वीडियो नेक्स्ट हमारा पार्ट आने वाला है, उसके अंदर ये वीडियो करने वाले हैं। तो जो हमारी नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करती रहिए। तो यह हमारा आज का 6 नंबर पार्ट कंप्लीट हो गया। तो फ्रेंड्स अभी कुछ भी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर दे। वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।